से बड़ा एक बाउल ले लीजिए। अब उसमें ये उबले हुए चने को मैंने 5 मिनट बस उबाला है, इसे इसमें डालेंगे। अब इसमें जितने भी हमने वेजिटेबल काटे हैं उसे अब डालेंगे इसमें। बंद गोभी, टमाटर, प्याज, अब इसमें थोड़ा सा चाट मसाला डालेंगे, अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालेंगे। इसमें थोड़ा नमक डालेंगे, ज़्यादा नहीं डालेंगे क्योंकि चाट में ऑलरेडी पहले से नमक होता है। सादा नमक की जगह आप काला नमक भी डाल सकते हैं। अब इसमें 1.5 चम्मच नींबू डालेंगे, 1.5 चम्मच नींबू का रस डालने के बाद अब इसे मिक्स कर लेते हैं। अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लें। आप इसकी जगह और कुछ वेजिटेबल मिला करके आप मिक्स कर सकते हैं। आपको अगर कोई वेजिटेबल आपको पसंद हो वो भी डाल सकते हैं। अभी फ़िलहाल मेरे पास इतने ही वेजिटेबल थे, इसलिए मैंने इतने का सलाद बनाया। आइए आप इसे एक प्लेट में सर्व करते हैं। आपका सैलेड रेडी है।